वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी। मैं मोहम्मद शाहद। उम्मीद है कि सब भाई खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको खुश रखे जी, शादाब रखे, आसानियाँ पैदा फरमाए। अजीज़ कैटल फार्म एंड पलाई सेंटर हासिलपुर, ज़िला बहावलपुर, पंजाब के अंदर पलाई का काम है हमारा माशाल्लाह। और हर साल की तरह बुकिंग करते हैं हम लोग, और इस साल भी बुकिंग जारी है 2023 की। 2023 के बछड़े भी माशाल्लाह आ रहे हैं हमारे पास। हर रोज़ दूसरे दिन बछड़े आ रहे हैं। और 2022 के जो हैं वो तो रूटीन के साथ आ ही गए हैं माशाल्लाह। और ये पैगाम भी है कि जो दोस्त इंटरेस्टेड हैं, कुर्बानी जिन्होंने करनी है, अल्लाह पाक ने जिनको तौफीक दी है, वो बछड़े अब ले लें। आजकल मार्केट बड़ी डाउन जा रही है। मार्केट की सूरत हाल आपके सामने है। पंजाब के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह टोटल अमन है। पंजाब से आप शॉपिंग कर लें, ऑनलाइन ले लें, बेशक आके मंडी से विज़िट करके माल ले लें। पंजाब के अंदर बेहतरीन है सूरत हाल। जानवर लेके किसी भी पलाई सेंटर पे आप खड़ा कर दें, इंशाल्लाह आपको नुकसान नहीं होगा, आप बड़े फ़ायदे में रहेंगे आगे। क्योंकि कुर्बानी जब आएगी, पंजाब खुलेगा, तो पंजाब का माल कराची में जब जाएगा तो इसकी वैल्यू भी बड़ी होगी। और दूसरे नंबर पे आगे कमी भी बहुत है कराची के अंदर, तो ये बड़ा महंगा हो जाएगा माल। तो वीडियो एंड तक वॉच करें, हमारा भी सेंटर चेक करें। नंबर स्क्रीन के ऊपर है तारिक भाई का। पलाई के हवाले से अगर कोई भी मालूमात आपने लेनी हो, कोई भी किसी भी किस्म की मालूमात, तारिक भाई से आप कॉल कर लें, व्हाट्सअप कर लें, वो इंशाल्लाह आपको फुल गाइड करेंगे। ये हैं जी माशाल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म की रौनकें। ये चेक करें माशाल्लाह। ये सारा माल जो है ये पाकिस्तानी, ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो दोस्त हैं उनका है ये। इसमें हमारे अपने बछड़े एक दो ही हैं सिर्फ। एक तो हमारा अपना कुर्बानी का है और बाकी एक दो शायद सेल के लिए होंगे। जानवर आप लें, अच्छा लें माशाल्लाह, नाफ चालर वाला लें, कद काठ वाला हो। और इसकी पलाई जो है हम लोग ले रहे हैं 12,000 रुपया पर मंथ, एक जानवर का, एक महीने का। इसमें हम लोग जानवर को साइलेज, तूड़ी, वंडा, ये चीज़ें देते हैं। ये हमारा अपना है जी माशाल्लाह, ब्लैक मुश्का। ये जी माशाल्लाह ये दूध दे रहे हैं शफीक भाई और अरशद भाई बछड़ों को। अली भाई के बछड़े हैं। वैसे दूध जो है हमारे शेड्यूल में नहीं है, ये अलग से कोई दोस्त अगर इंटरेस्टेड हो तो वो सिर्फ पलवा सकता है, उसके चार्जेस अलग हैं। और 12,000 रुपया जो है इसमें साइलेज है हमारा, तूड़ी है, वंडा है। ये चीज़ें हमारी मेन खुराक है जो हम जानवरों को दे रहे हैं। 12,000 रुपया एक जानवर का, एक महीने का। इस साइड से असल में लाइट आ रही है, ज़्यादा तेज़ है सूरज की, तो रिज़ल्ट भी थोड़ा वीक आ रहा है कैमरे का। ये माशाल्लाह आसम बाजवा साहब इस्लामाबाद से। ये माशाल्लाह बड़े हैवी और बड़े तगड़े बछड़े हैं। ये माशाल्लाह जानवर लें माशाल्लाह, नाफ जालर में हो, मोटी टांग हो, टांगों का दरमियानी फासला लंबा हो, कोड सिक्का ना हो, स्किन जो है वो साफ़ हो पीछे से, आगे से जिस्म के अंदर। एक तो स्किन का कलर होता है, एक स्किन के अंदर एक डॉट्स वगैरह आ जाते हैं, होता कुछ भी नहीं है, उससे खूबसूरती थोड़ी सी कम पड़ जाती है। ये नहीं है कि कोई नुकसानदेह चीज़ है वो। ये माशाल्लाह आपके सामने ही है, गुलाइयाँ हैं जानवरों में। तकरीबन सुबह 7:45 का टाइम है और जानवर माशाल्लाह खा पी के बैठे हुए हैं फुल बटा फुल। ये चेक करें माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक जानवर अल्हम्दुलिल्लाह। और जानवरों के कद काठ कैसे भी हैं, गुलाइयों में हैं। शफीक इन बच्चे नूं खुरली जो कढ़ियो, बाबा वलीदास वो बच्चे नूं खुरली जो कढ़ी।
खाने पीने के बाद फिर मस्ती है, और तो काम है कोई नहीं। इनको मस्तियाँ माशाल्लाह करते हैं पूरी। ये चेक करें माशाल्लाह, ये जी माशाल्लाह। डिफरेंट प्रिंट हैं। कराची, इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर, पिंडी, यहाँ के दोस्त हैं, बड़े बड़े सिटी से हैं माशाल्लाह। और अब ईद का मौका है, ईद आने वाली है और ये मेहमान ही हैं हमारे पास कुछ दिनों के, क्योंकि रमज़ान के बाद 2 महीने 10 दिन होते हैं रमज़ान के बाद ईद में, और हम इंशाल्लाह को 5-7 दिन पहले ईद से डिलीवर कर देंगे। जिस जगह पे मुमकिन हुआ पहले, जिस जगह पे थोड़ा, क्योंकि आगे जगहों का भी हिसाब है, जिन दोस्तों के पास जगह नहीं होती फिर वहाँ पर लेट डिलीवर करेंगे, लेकिन ईद से पहले पहले पहुँच जाएगा माल अपने अपने घरों में माशाल्लाह। अमानतें हैं हमारे पास ये माशाल्लाह। अभी तकरीबन और इनको घंटा 1.5 घंटा मिलेगा, 9 बजे के करीब तकरीबन इनको जो है ना छाँव में कर देंगे। सफाई सुथराई है, ये चेक कर लें, मस्तियाँ कर रहे हैं माशाल्लाह। जगह की सफाई है, ये नहीं है कि नीचे कीचड़ है। बछड़े भी आपको बता रहे हैं साफ़ हैं, निखरे हुए हैं माशाल्लाह। और अब शाइनिंग आ रही है जानवरों में, बाल क्योंकि उतर रहे हैं, आजकल मौसम होता है। ये देखें माशाल्लाह, स्किन साफ़, बिल्कुल बिल्कुल साफ़ चमक रहे हैं माशाल्लाह। ये माशाल्लाह जी नुमान भाई का ये माशाल्लाह। अब तैयार है माल, लेकिन अभी हमारे पास पड़ा है टाइम तकरीबन 3 महीने। 3 महीने इंशाल्लाह इनकी सेवा और होगी तो अल्लाह के हुक्म से जो कसरें हैं वो निकल जाएंगी। अल्लाह पाक इनको सलामत रखे। ये माशाल्लाह रणफावर साहब, बड़े बड़े बछड़े हैं माशाल्लाह। ये जी माशाल्लाह ये दूध दिया जा रहा है अली भाई लाहौर से। 5-6 जानवर माशाल्लाह उनके हैं हमारे पास। शफीक भाई की हाल है? ठीक है शायद भाई। कहदा भाई अरशद? ठीक है बच्चे ठीक है माशाल्लाह। हाँ जी, फार्म की ओवरऑल की सूरत हाल सब है? ठीक ठाक है, शुक्र अल्लाह ताला दा जी। ओके दी रिपोर्ट है माशाल्लाह हाँ जी। जानवर को ढिला मिसा अपना? नहीं जी, सब ठीक है। बिल्कुल हाँ जी, गुड हो गया माशाल्लाह। बड़े खूबसूरत जानवर हैं जी, सारे जानवर बड़े प्यारे हैं। कलरों का फ़र्क है सिर्फ, कोई किस कैटेगरी में है, कोई किस कैटेगरी में है। माशाल्लाह। तो ये जी अजीज़ कैटल फार्म की बहारें हैं। एक आध खुरली आज भी मिस की है, इसमें वीडियो बड़ी लंबी बन जाती है, तो वो इंशाल्लाह कल को कवर करेंगे। और डेली बेस पे अजीज़ कैटल फार्म की वीडियो आपको मिलेगी सुपर टीवी पर। ये जी माशाल्लाह, यहाँ से एक बड़ी नज़र लगा लें। बहारें माशाल्लाह अरूज पे हैं इस वक्त, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का माल है सारा ये, और दोस्तों का प्यार है, इत्मीनान है अजीज़ कैटल फार्म पे।